हेलो एवरीवन, वेलकम टू परीक्षा किंगडम। दोस्तों आज हम लोग देखते हैं, देखो लेवल 2 और लेवल 5 के लिए टाइपिंग टेस्ट का इंस्ट्रक्शन आ गए हैं। जो साथी पहली बार जुड़ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों को ज़्यादा शेयर करें। तो जो लोग टाइपिंग लेवल 2 और लेवल 5 की पोस्ट के लिए देने जा रहे हैं उनको इंस्ट्रक्शन पता होने चाहिए, मार्किंग कैसे होगी टाइपिंग में। हालांकि टाइपिंग क्वालिफाइंग है, फिर भी आपको कितने वर्ड पर मिनट टाइप करना होगा, कितनी इसमें आपका मिस्टेक करनी अलाउड है, सारा कुछ जानेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले नोटिस देख लेते हैं। ये देखो आपका टाइपिंग के रिगार्डिंग नोटिस आया है इंस्ट्रक्शन का। पहला पॉइंट है, द कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट इज शेड्यूल्ड टू बी हेल्ड ऑन 12 अगस्त 2022। सिटी इंटीमेशन स्लिप विल बी लाइव बाई 3 अगस्त 2022। ठीक है, और 300 आपको कम से कम वर्ड टाइप करने होंगे इंग्लिश में और हिंदी में 250 वर्ड। ठीक है। दूसरा पॉइंट इसमें देखो दिया गया है, जो आपको बढ़ाया गया था कि आप साइट पे आप अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे, ऑप्ट करेंगे हिंदी और इंग्लिश। तो वो सारी चीज़ इसमें, और हिंदी में आपका कर्तृदेव या फिर मंगल फॉन्ट में करना होगा। ठीक है। फिर इसमें दिया है, एग्जाम सेशन कंसिस्ट ऑफ 3 पार्ट्स, टाइपिंग प्रैक्टिस फॉर 1 मिनट टू वार्म अप एंड फेमिलराइज विद कीबोर्ड। ठीक है, पहले 1 मिनट का आपके डेमो होगा जब आप टाइप करने जाएंगे, और फिर 30 मिनट का ब्रेक किया जाएगा। उसके बाद में आपको 10 मिनट के लिए टाइपिंग टेस्ट के लिए कराया जाएगा और वही इवेलुएट होगा। ठीक है। चौथे पॉइंट में आपका दिया है टाइपिंग टेस्ट की स्पीड और उसका एरर कैसे काउंट किया जाएगा, ये सारा कुछ इसमें दिया है। ठीक है। इसमें लिखा है, एट द स्किल टेस्ट टू बी डिटरमाइन द स्पीड कैंडिडेट हु हैव कंप्लीटेड द पैसेज can retype passage from the beginning within the duration of test, that is 10 minutes. Candidates who don't type the whole passage at least once in 10 minutes will be treated as disqualified. 10 मिनट में आपको पैराग्राफ अगर टाइप नहीं कर पा रहे हो तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। ठीक है। 300 वर्ड आपको टाइप नहीं कर पा रहे हो इंग्लिश में, या फिर 250 वर्ड हिंदी में। ठीक है, तो ये तो आपको पता होगा। और इसमें जो मिस्टेक है वो 5% आपकी अलाउड है, और ज़्यादा करोगे तो आपके जो है स्पीड पे फ़र्क पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक का भी लॉजिक दिया गया है कि आपकी टोटल मिस्टेक कैसे इवेलुएट होंगी। तो नंबर ऑफ़ फुल मिस्टेक और नंबर ऑफ़ हाफ मिस्टेक, और उसको डिवाइड बाई 2 कर देंगे। ठीक है, तो ये टोटल मिस्टेक्स आपकी आ जाएंगी। हाफ मिस्टेक में दोस्तों जैसे कॉमा, फुल स्टॉप वगैरह, या फिर कोई लेटर कैपिटल में लिख लेते हो और स्टार्टिंग स्मॉल से, तो वो सब, या फिर स्पेस नहीं देते हो, ये सारी हाफ मिस्टेक में काउंट होती हैं। ठीक है। दूसरी लाइन इंपॉर्टेंट है कि नंबर ऑफ़ मिस्टेक्स, जैसे आप मिस्टेक्स 5% से ज़्यादा कर देते हो। अब जैसे 300 वर्ड्स है, तो 300 वर्ड्स अगर आप टाइप करते हो एग्जैक्ट, तो उसमें 5% का मतलब आपकी जो एरर हुए वो 15 आपकी काउंट होंगी। 15 से अगर ज़्यादा कर रहे हो तो आपकी स्पीड जो है वो माइनस में चली जाएगी, यानी 30 वर्ड पर मिनट से कम हो जाएगा और आपको फेल कर दिया जाएगा। ठीक है। तो 5% से माफ़ है, उससे ज़्यादा अगर करोगे तो उसका नंबर कटेगा, यानी स्पीड में फ़र्क पड़ेगा। फॉर्मूला देख लेते हैं, टाइपिंग स्पीड नंबर ऑफ़ टोटल वर्ड टाइप माइनस फाइनल काउंट ऑफ मिस्टेक इंटू 10 अपॉन टाइम से। ठीक है, टाइम से डिवाइड कर देंगे। एग्जाम्पल के लिए आपको समझाया गया है कि इफ़ अ कैंडिडेट टाइप अ टोटल नंबर ऑफ़ 400 वर्ड्स इन 10 मिनट एंड कमिट्स 10 फाइनल काउंट ऑफ मिस्टेक्स, 10 मिस्टेक करता है, यानी 5% की मिस्टेक हटाने के बाद में। ठीक है। तो यहाँ पे देखो 400 माइनस 10 इंटू 10 अपॉन 10, यानी 300 आ जाएगा और 10 से डिवाइड कर दिया जाएगा, तो ये 30 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड आ जाएगी। ठीक है, तो आप पास हो जाओगे। अगर ये फार्मूला जैसे दिया गया है इस तरीके से भी करते हो तो इसमें पास हो जाओगे 30 वर्ड पर मिनट। तो आपको बहुत सोच समझ के इसमें टाइपिंग करनी है। ठीक है, और बैक स्पेस आपको अलाउड नहीं है, आपको पता होगा। ठीक है। बाकी आप फर्दर के लिए आप आरआरबी की लेटेस्ट अपडेट को चेक करते रहिएगा। ठीक है। बाकी यहाँ पे यही सब फेक और प्रोमिसेस ये सब दिया गया है, तो आपको आरआरबी पे चेक करके ही आपको एडमिट कार्ड वगैरह डिटेल्स प्राप्त करने हैं। 30 तारीख को देखो, ये आज ही आपका ये नोटिस डाला गया है। ठीक है। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा टाइपिंग के रिगार्डिंग, और आई होप आप लोग टाइपिंग भी अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। ठीक है। तो दोस्तों अगर कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर के कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं अपने अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। जय हिंद।